पापा मैंने खरीद लिया मटका, चलो चलते हैं। अरे पापा देखो ना, अच्छे से बाइक को खड़ा किया करो, देखो मटका फूट गया। चंपू बेटा तू थोड़ा सा पागल है क्या, अब दोबारा से लेने जाना पड़ेगा। हाँ पापा मैंने दोबारा से मटका ले लिया। अरे चंपू बेटा तू मत ले, ला इधर दे, और अब तू जाके बाइक चला। ये पापा को भी पता नहीं क्या है, गलती खुद करते हैं और बाइक मेरे को चलाने को दे देते हैं। तू घर पहुंच, तेरे को तो घर पे ही मिलता हूँ। भाई साहब आज तो बाइक चलाने में मजा ही आ गया। अरे पापा कहाँ गए, पापा कहाँ गिर गए? मैंने तो बाइक पे बैठाया था, ये पापा भी पता नहीं कहाँ कहाँ चले जाते हैं। हाँ मम्मी पापा खो गए हैं, पता नहीं कहाँ चले गए। देख लो आप नहीं होती हो तो यही सब करते हैं। आ गए मजे मुझको थका के, पहले तो तू कमरे में आ जल्दी चल। अरे पापा क्या हो गया, मुझे तो याद आ रहा है मेरा तो अभी ट्यूशन का टाइम हो रहा है, जाने दो मेरे को। तू कहीं नहीं जाएगा तेरे बहाने, और आप सब अपना नाम कमेंट में बता देना।